अस्सलाम वालेकुम। देखें हमारी कौम का ये हाल है। ये आरफवाला में शराब ज़दगान के लिए अमदादी कैंप लगाया गया है। एक शख्स वहाँ आता है, बाइक पर खड़ा होकर इधर उधर देखता है और यूँ लगता है जैसे वो अपनी जेब से पैसे निकाल कर शराब ज़दगान के लिए यानी कोई इमदाद देना चाहता है। लेकिन अफसोस, इतना बड़ा धोखा कि वो इधर उधर देखता है, कोई देख तो नहीं रहा। जैसे ही उसको ये कन्फर्म होता है कोई नहीं देख रहा, तो वो वहाँ से पैसों वाला गल्ला उठाता है जो इमदाद जमा हुई होती है, और वो गल्ला पैसे उठाकर वहाँ से फ़रार हो जाता है। अल्लाह ताला इस कौम के हाल पर रहम